जून को सर हमें खांसी हो गई थी, तो हमने एक बार फेसबुक पे पढ़ा था कि लिपस्टिक चाटने से खांसी सही हो जाती है। ऐसा कुछ है क्या यार? बताया नहीं हमें किसी ने मतलब यार इन्फॉर्म भी नहीं किया। इतना सोशल मीडिया हमारे यहाँ चलता है भाई, तो किसी से अपडेट ही नहीं मिला हमको कुछ। तो 6 जून को रात को हमने वाइफ की लिपस्टिक चाट के देखा तो वाकई में खांसी सही हो गई सर। बहुत बढ़िया दवाई का काम करती है। लो भैया डॉक्टर लोग अपनी डिग्री फाड़ के फेंक दो, अभी कुछ काम नहीं आने वाली भाई सब कुछ। कोई दवा नहीं काम करने वाली, बस लिपस्टिक खरीद लो, चाटते बैठो। गाइस वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। गाइस मैं आपसे यही जानना चाहता हूँ कि सबसे ज्यादा जो काला जादू होता है वो कहाँ होता है? पता नहीं, मुझे फटाफट से कमेंट में बता देना, ठीक है? आगे की जो वीडियो ना भाई, एक चाचा से पूछा गया कि सबसे ज्यादा काला जादू कहाँ होता है, और चाचा का आंसर भाई साहब सुनोगे ना। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन दिया गया, उसको प्रेस करके सब्सक्राइब जरूर करना इस चैनल को। और पहली बार इस वीडियो पे आए हो तो भाई एक लाइक करना मत भूलना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं भाई। वीडियो दुनिया का सबसे खतरनाक काला जादू कहाँ होता है? ब्यूटी पार्लर में। लो भैया चाचा एकदम आप एकदम स्टार्ट करो। राइट हो भाई। 7 करोड़ लेके आप पैक करा तुरंत, ठीक है? चाचा आपको मैं 7 करोड़ दूंगा। अरे झूठ बोल रहा है, ये झूठ बोल रहा है। चच्चा झूठ नहीं बोल रहे हो भाई, चच्चा सच बोल रहे हैं कि सबसे ज्यादा जो खतरनाक काला जादू होता है ना, वो ब्यूटी पार्लर में ही होता है। बात तो सही है भाई। लड़कियां जाती बन के कुछ और है और आती बन के कुछ और है। अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है। और स्कैम किसके साथ हो रहा है? लड़कों के साथ। बस भाई यही बोलना चाहता हूँ कि आप सतर्क रहो, सुरक्षित रहो और देखते रहो मेरी वीडियो। तो फ्रेंड्स अब चलते हैं नेक्स्ट वीडियो की ओर, जो कि बिहार की है, एक छोटे बच्चे की। भाई साहब उसका जवाब आप सुनोगे। ये क्या सुन रहा हूँ मैं? भाई वीडियो लगा। हमारा कोई गर्लफ्रेंड है कि नहीं? नहीं, हम बिहारी हैं। चलो अच्छी बात है बेटा, लेकिन पढ़ने लिखने वाले बच्चे कभी भी मतलब ये सब के चक्कर में नहीं पड़ते, ठीक है? आप अच्छे बच्चे हो बहुत। बात तो सही है। छोटे यार लॉलीपॉप और 2 कुरकुरे लेके, ठीक है? लड़के उड़के नहीं लगते हैं, सीधे भतार बनेंगे। हैं? भतार बनेंगे? ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। भाई साहब ये बच्चे तो एडवांस है भाई। क्यों हिला डाला ना? अरे यार हमारी यार यहाँ पे 4 रन नहीं हो रहा है, ये डायरेक्ट छक्का मारने के चक्कर में भाई साहब। अरे खतरनाक लोग हैं। यार ये क्या सुनना पड़ रहा है भाई। यही नहीं, अभी और सुनिए। ओ भाई वीडियो रुको 2 मिनट। आपने लॉलीपॉप कुरकुरे मंगाया था ना, आ चुका है आपका ऑर्डर। लेके आया था, खा जा, तू ही खा जा। छोड़, नहीं देना ही नहीं है, तू खा जा, तू कुछ फायदा नहीं देखे। सो फ्रेंड्स अब आते हैं नेक्स्ट वीडियो में। भाई अगली वीडियो लगा कि शादी तो मैं भी कर लूँ रे, लेकिन मेरे को भी डर लगता है कि मेरे को भी काट काट के कोई ड्रम में फिट ना कर दे यार। ड्रम में? और तू और भी फिट करना है उसको? अभी मैं गाली नहीं दे सकता। नहीं, गाली नहीं देना। अब फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे गाली दूं, ऐसे गाली दूं ना, जिंदगी भर याद रखेंगे। क्या भाई क्या सोचे भाई, तेरी क्या सोचे? मतलब भाई तू सोच, पहले तो ड्रम में आएगा, तेरे को 7 3 या फिर 1 महीने लगे तेरे को खाली काटने के लिए। क्या बोला तूने? भाई साहब मैं रास्ते में जा रहा था, मुझे एक लड़का मिला छोटा सा, वो मुझे टकराया और अब बोलता है भाई अच्छे से चल। मैं बोला भाई हाइट दिख के बात कर। बात तो सही है। और उसको छोड़ जाते वो तो चला गया, लेकिन तेरे को बोल रहा हूँ साइज दिख के बात कर भाई। नहीं भाई की तो बात तो सही है, मतलब मैं भी सुन रहा हूँ यार। मतलब काफी सारे ऐसे केस आ रहे हैं कि क्या बोलते, कोई ड्रम में डाल दे रहा है, कोई अपने ये क्या बोलते हैं लहंगे, नहीं अरे कहना क्या चाहते हो? लहंगे ये ज्यादा हो जाएगा। क्या बोला तूने? कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लड़का ये। कोई मतलब कहीं भी डाल दे रहा है, कोई मिट्टी के अंदर घसका दे रहा है, कोई भाई साहब सिलेंडर के अंदर डाला था एक दिन तो। सुना भाई साहब, भाई बहुत हालत खराब है, बहुत हालत खराब है। समझ लो कि अगर तुम यूपी या बिहार साइड से हो, अगर तुम्हारी वाइफ है, अगर तुम जिंदा हो, बहुत बड़ी बात है भाई।
यही नहीं, अभी और सुनिए। हाँ, मैं आपको एक चीज बता देता हूँ कि अगर आपकी वाइफ आपको बोले कि चलो पहाड़ी इलाके में चलते हैं, घूमने चलते हैं कहीं लॉन्ग ड्राइव पे, जाइएगा नहीं। वो एक सोची समझी साजिश है। मैं तो तेरे को हरामी समझता था, तो राम निकला है, देव मानुस निकला। आपको वहां जाके आपके साथ हो सकते होगी। तो रोटी खा के घर में बैठ जाना, लेकिन भाई घूमने मत जाना। तो फ्रेंड्स, अब आते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। भाई अगली वीडियो लगा। 5 जून को सर हमें खांसी हो गई थी, तो हमने एक बार फेसबुक पे पढ़ा था कि लिपस्टिक चाटने से खांसी सही हो जाती है। ऐसा कुछ है क्या यार? बताया नहीं हमें किसी ने मतलब यार इन्फॉर्म भी नहीं किया। इतना सोशल मीडिया हमारे यहाँ चलता है भाई, तो किसी से अपडेट ही नहीं मिला हमको कुछ। तो 6 जून को रात को हमने वाइफ की लिपस्टिक चाट के देखा, तो वाकई में खांसी सही हो गई सर। बहुत बढ़िया दवाई का काम करती है। लो भैया, डॉक्टर लोग अपनी डिग्री फाड़ के फेंक दो, अभी कुछ काम नहीं आने वाली भाई सब। कुछ कोई दवा नहीं काम करने वाली, बस लिपस्टिक खरीद लो, चाटते बैठो। सर्दी खांसी बुखार विकार सब ठीक हो जाएगा भाई। कोई पैरासीटामोल की जरूरत नहीं भाई। खांसी मतलब ठीक हो गया, मतलब लिपस्टिक चाटने से। समझ रहे हो? समझ रहे हो? समझ रहे हो ना? हमारे बारे में कुछ सोचो यार। बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा तो गाइस, वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी तो आपको लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना मत भूलना इस चैनल को। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड वंदे मातरम। थैंक यू सो मच वॉचिंग दिस वीडियो। टेक केयर, बाय।